35 साल बाद लैंड हुआ इंसानी कंकाल से भरा विमान। फ्लाइट नंबर 513 सितंबर 1954 को उड़ान भरने के बाद अचानक ATC के रडार से गायब हो गया और उसके बाद कई सालों तक उस प्लेन से कांटेक्ट करने की कोशिश की थी, लेकिन उस प्लेन का कुछ अता पता नहीं चला और लोगों को लगा कि हमने वह प्लेन और उसमें बैठे हुए 99 यात्रियों को खो दिया है। इस घटना के बाद सेंटियागो एयरलाइंस को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया था। और फिर एक दिन अचानक 35 सालों के बाद 12 अक्टूबर 1989 को एयरपोर्ट की रडार में एक प्लेन अचानक आया और जब वो प्लेन लैंड हुआ तो तब एयरपोर्ट अथॉरिटी ने प्लेन के अंदर देखा तो उनके होश उड़ गए, क्योंकि यह वही प्लेन था जो कि 35 साल पहले गायब हो गया था और तब तक इस प्लेन के सारे पैसेंजर कंकाल बन चुके थे। और हाँ, ऐसे ही अमेजिंग पोस्ट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें